पता है मेरे भाई, एक छोटे यूट्यूबर्स का वीडियो क्यों स्किप किया जाता है? क्योंकि सबसे पहले वो लोग तुम्हारा लाइक देखते हैं। क्या देख रहा है मेरे भाई? लाइक ही देख रहा है ना। ऐसे जज मत किया कर भाई। अगर लाइक कम है तो ये समझ ले वो 1 लाख 1 मिलियन भी बढ़ सकता है, लेकिन तू नहीं करेगा तो कोई नहीं करेगा। इसी वजह से भाई पहला तू कर, बाद में ये भी सोच लेना कि सिर्फ मेरी वजह से किसी का भला हो रहा है। देख मेरे भाई, लाइक और सब्सक्राइब के लिए मैं माँ बाप की कसम नहीं देता।